हेलो आशा जी, आपके चाहने वाले आपको बहुत देर से कॉल कर रहे हैं और आपसे बात करना चाहते हैं। सो कृपया करके आप फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। आशा जी, आप कहाँ पे बिजी हैं? कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कीजिए। किसी को पर्सनल बातें करनी है आपसे, अर्जेंट बातें करनी है। बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए आशा जी और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। आशा जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।